वेलकम फ्रेंड्स, मैं मनीष सैनी एक बार फिर आप सबका स्वागत करता हूं। आज हम कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम में टॉपिक हार्ट साउंड पर डिस्कस करेंगे। तो शुरू करते हैं। हार्ट के द्वारा 4 प्रकार के साउंड प्रोड्यूस किए जाते हैं ईच कार्डियक साइकिल में। इनमें से फर्स्ट और सेकंड मींस लब और डब हार्ट साउंड है, वो मोर कॉमन टाइप के साउंड होते हैं। इन दोनों ही हार्ट साउंड को फर्स्ट और सेकंड को हम स्टेथोस्कोप की सहायता से सुन सकते हैं। ये फोर्थ हार्ट साउंड कौन कौन से हैं, फर्स्ट और हार्ट साउंड कब उत्पन्न होते हैं? सबसे पहले फर्स्ट हार्ट साउंड लॉन्ग, सॉफ्ट एंड लो पिच्ड साउंड होता है। सेकंड हार्ट साउंड शॉर्ट, शार्प एंड हाई पिच्ड साउंड होता है। फर्स्ट और सेकंड हार्ट साउंड कब प्रोड्यूस होते हैं हार्ट के द्वारा, वो हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले S1 या लब साउंड। लब साउंड प्रोड्यूस होता है एंट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व के क्लोज होने पर। एंट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व का मीन्स है ट्राइकास्पिड और बाइकास्पिड वाल्व के क्लोज होने पर, या फिर हम कह सकते हैं ड्यूरिंग वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन। ये फर्स्ट हार्ट साउंड है जिसे हम स्टेथोस्कोप की सहायता से सुन सकते हैं। सेकंड हार्ट साउंड है डब और S2 साउंड। ये हृदय ध्वनि सेमिनुलर वाल्व के क्लोज होने पर प्रोड्यूस होती है। सेमिनुलर वाल्व का मीन्स है पल्मोनरी एंड आरोटिक वाल्व, या यूं कहें कि ड्यूरिंग वेंट्रिकुलर डायस्टोल के दौरान ये ध्वनि हमें सुनाई देती है। इसे भी हम स्टेथोस्कोप की सहायता से सुन सकते हैं नॉर्मल कंडीशन में। अब आता है थर्ड हार्ट साउंड। यह साउंड लो पिच्ड साउंड होता है। इस हृदय ध्वनि को हम रैपिड फिलिंग ऑफ ब्लड इनटू वेंट्रिकल्स के दौरान सुन सकते हैं। इस हार्ट साउंड को हम स्टेथोस्कोप की सहायता से केवल चिल्ड्रंस और एथलेटिक्स में सुन सकते हैं, नॉर्मल पर्सन में नहीं सुना जा सकता। अब आता है फोर्थ हार्ट साउंड। इट इज शॉर्ट एंड लो पिच्ड साउंड होता है। ये साउंड प्रोड्यूस होता है बाय द रैपिड फिलिंग ऑफ वेंट्रिकल्स ड्यूरिंग एट्रियल सिस्टोल। ये साउंड स्टेथोस्कोप की सहायता से नहीं सुना जा सकता। इट हियर्ड बाय यूज ऑफ स्टेथोस्कोप ओनली इन पैथोलॉजिकल कंडीशंस। इस साउंड को केवल पैथोलॉजिकल कंडीशन में सुना जा सकता है। ये पैथोलॉजिकल कंडीशंस कौन सी होती हैं? पैथोलॉजिकल कंडीशन का मीन्स होता है डिजीज कंडीशन। तो ये कौन सी डिजीज कंडीशंस हैं जिसको हम फोर्थ हार्ट साउंड सुन सकते हैं? वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी और एरोटिक स्टेनोसिस की कंडीशन में हम फोर्थ हार्ट साउंड सुन सकते हैं। तो आई होप फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आया हो। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करते रहें। धन्यवाद फ्रेंड्स।